तो दोस्तों ये देखो हाई प्रेशर साइड है अपना 330 है और लो प्रेशर साइड में 58 है। ये 30 ये एम्पियर ले रहा है 29 30 ऐसा कुछ है। तो अभी आपको क्या लगता है ये ओवर चार्ज है या किधर भी ब्लॉक है? क्योंकि सक्शन कम है डिस्चार्ज साइड में हाई प्रेशर साइड ज़्यादा है, क्या मसला हो सकता है, क्या लगता है? अभी इसमें देखो एक साइड में 31 दे रहा है, ठीक है, ये 18 टन का कंप्रेसर है। तो आपको क्या लगता है हाई प्रेशर साइड क्यों ज़्यादा है? दूसरा कुछ मसला है तो जो भाई लोग काम कर रहा है थोड़ा कमेंट करके बताओ।